हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं ASR सर्विस सेंटर। सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है। मैं हूं मर्जित फ्रॉम उत्तर प्रदेश गोरखपुर से। आज जो ये वीडियो में स्प्लिट एसी के कुछ ट्रबल शूट के बारे में जानने वाले हैं। जैसे कि ये बहुत से कॉमन फॉल्ट है हर एक एसी में। कोई सा भी कंपनी का स्प्लिट एसी हो गया, उसमें कंडेंसर फैन चलते रहता है, कंप्रेसर स्टार्ट नहीं लेता है। यानी कंडेंसर फैन चल रहा है, कंप्रेसर स्टार्ट नहीं लेता है, या कंप्रेसर स्टार्ट लेता है ज़्यादा एम्पियर लेकर के ट्रिप हो जाता है। जैसा कि देख सकते हैं, कंप्रेसर स्टार्ट ले रहा है, ज़्यादा एम्पियर लेकर ट्रिप हो जा रहा है, लेकिन कंडेंसर फैन चल रहा है। या बहुत से केस में आता है कंडेंसर फैन जो है हम का आवाज़ आता है, हम या नॉइज़ करता है, या फिर कुछ नहीं होता है। कंडेंसर फैन चलता है लेकिन कंप्रेसर में कुछ नहीं होता है, स्टार्ट ही नहीं लेता है। तो क्या क्या रीजन हो सकते रहेंगे, ये वीडियो में ये सब के बारे में जानने वाले हैं। अगर आपको इसके बारे में मालूम है तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, नहीं मालूम है तो आप पूरा वीडियो देखें, आपको जरूर जानने सीखने को मिलेगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर सकते हैं, नहीं तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और साथ में इस बेल घंटी को भी दबा दें, जिससे और भी इस तरह से हम वीडियो बनाएं, आप लोग पास भेज सके, आप लोग भी सीख सके, देख सके। आप लोग भी नए टेक्नीशियन लोग का हेल्प जरूर करें। तो आप देख सकते रहेंगे, अगर कोई सा भी स्प्लिट एसी है या कंप्रेसर है, स्टार्ट नहीं ले रहा है, कंडेंसर फैन चल रहा है, तो उसे हमें एम्पियर मीटर लगाना है। एम्पियर मीटर लगाएंगे तो इससे हमें आइडेंटिटी होगा हमारा कंप्रेसर पर लोड आ रहा है कि नहीं ले रहा है। जैसा कि आप देख सकते रहेंगे, हम यहाँ पे दोनों पे रन स्टार्ट पे कहीं पे भी मैं कंप्रेसर के वायर पे, टर्मिनल पे वायर पे लगा रहे हैं तो एम्पियर वगैरह नहीं ले रहा है, यानी कंप्रेसर में हमारे स्टार्ट नहीं ले रहा है। ये तो उसके बाद हम चेक करेंगे इसमें पावर जा रहा है कि नहीं जा रहा है। हमें फर्स्ट में चेक कर लेना है कंप्रेसर लोड ले रहा है कि नहीं ले रहा है। तो अगर नहीं ले रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, तो उसके बाद हमें वोल्टेज चेक करना है, कितना एम्पियर ले रहा है, वोल्टेज जा रहा है कि नहीं जा रहा है। जैसे कॉन्ट्रैक्टर है, कॉन्ट्रैक्टर इनपुट चेक कर लेंगे, आउटपुट चेक कर लेंगे। कई बार हमारा होता है 2 पोल का है या 3 पोल का कॉन्ट्रैक्टर रहता है, उसमें कोई पॉइंट जो है वीक रहेगा, खराब रहेगा, कार्बन वगैरह आ जाएगा तो वीक रहेगा, तो इस तरह से प्रॉब्लम आता है, कंप्रेसर स्टार्ट नहीं लेगा। लेकिन कंडेंसर फैन कई बहुत से एसी में डायरेक्ट रहता है जो पीसीबी से पावर आता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें हमारा कंडेंसर फैन चल रहा है लेकिन मोटर पर भी कंप्रेसर का पावर आ रहा है। यहाँ पर हम आउटपुट चेक कर रहे हैं, कंप्रेसर का पावर आ रहा है लेकिन हमारा कंप्रेसर स्टार्ट नहीं ले रहा था। तो हम इस तरह से आगे और भी चेक करेंगे कि सेटअप बाय वन चेक करेंगे। उसके बाद हमें ये चेक कर लेना है, अगर पावर भी आ रहा है, कंप्रेसर स्टार्ट नहीं ले रहा है, तो हमें कंप्रेसर का कंटिन्यूटी चेक करना है। कंप्रेसर का कई बार होता है कंप्रेसर हीट हो जाता है, हीट होकर के अंदर जो इंटरनली ट्रिप हो जाता है या उसका वाइंडिंग खराब हो जाएगा तो भी स्टार्ट नहीं लेगा। तो हमें उसको चेक करना है, कंप्रेसर का कंटिन्यूटी चेक करना है, कंप्रेसर में कंटिन्यूटी है कि नहीं है। अगर नहीं रहेगा तो उसे चेक करेंगे क्या रीजन है, गर्म है या वाइंडिंग फॉल्टी हो सकता है। हमें तीनों को जो है कॉमन रन स्टार्ट रहता है, तीनों को वायर जो हमें कंटिन्यूटी शो करना चाहिए। अगर नहीं शो करेगा तो कंप्रेसर फॉल्टी है या फिर गर्म होगा, तो इंटरनली हम थोड़ा वेट करेंगे और इसको रिस्टार्ट करेंगे, चेक करेंगे। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कंटिन्यूटी को भी। अगर कंटिन्यूटी शो कर रहा है तो उसके बाद हम चेक करेंगे इसका कैपेसिटर का। अगर आपका कंप्रेसर में हम का आवाज़ आ रहा है तो ठीक है, आप डायरेक्ट समझ सकते हैं कैपेसिटर फॉल्टी है, या फिर कंप्रेसर का मैकेनिकल सिस्टम खराब हो सकता रहेगा। बहुत सी एसी में जो इसी तरह से फॉल्ट आता है, कंप्रेसर का हम का आवाज़ आता है। तो कंडीशन में हम जो है कैपेसिटर चेंज करेंगे। कैपेसिटर को किस तरह से लाइव चेक करते हैं इसको भी हम आगे आप लोग को दिखाने वाले हैं। पावर में किस तरह से चेक करेंगे इसका दूसरा हमारा प्रैक्टिकली वीडियो रहेगा, जिसमें हम नॉर्मली कुछ आइडियाज़ बताते हैं जिससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं आपका कैपेसिटर खराब है। जैसा कि आप देख सकते रहेंगे, कैपेसिटर लेंगे, कैपेसिटर को हमें एक प्लेन जो है टाइल्स पर या फिर किधर डेस्क पे इसको रखना है, जिससे कि पीछे कैपेसिटर अगर ख़राब रहता है तो पीछे जो नीचे साइड रहता है वो फूक जाता है, फूल जाता है, ऊपर साइड में नीचे साइड में। उसको इस तरह सतल पर कोई भी समतल चीज़ पर रखेंगे तो वो एक वाइब्रेशन करेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारा नया अच्छा कैपेसिटर है और एक ख़राब कैपेसिटर है। जो ख़राब कैपेसिटर है किस तरह से वाइब्रेशन कर रहा है, हिल रहा है, अनबैलेंस हो रहा है। जो अच्छा कैपेसिटर है इसको हम रखते हैं तो स्थिर रहता है, यानी कि इसका जो नीचे बेस जो है ख़राब कैपेसिटर का वो फूक गया है। तो इस तरह से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं ये ख़राब है। अगर फूक गया है तभी आपका वीक हो जाएगा, कैपेसिटर नहीं वर्क करेगा। और जो अच्छा रहेगा वो इस तरह से आपको समतल रहेगा। तो इस तरह से आप कैपेसिटर का कुछ आइडेंटिटी कर सकते हैं ये खराब है या सही है। कई बार कैपेसिटर जो रहता है वो फट जाता है, क्रैक हो जाता है, तो आसानी से इसको फाइंड कर सकते हैं। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कैपेसिटर के बारे में। उसके बाद अगर कैपेसिटर चेंज करना है इसका, तो कैपेसिटर चेंज करने के लिए हमें जो है जो पुराना कैपेसिटर है और साथ में नया कैपेसिटर जो है चेक करके वायर जो किस में लगा हुआ है, कौन सा वायर जो रन को जा रहा है, कौन सा स्टार्ट को जा रहा है, यानी कि साथ में रख कर कैपेसिटर को साथ में रख करके एक एक वायर निकाल करके वापस
आपस में उसमें लगाएंगे। अगर आप नए हैं तो, या तो आप पुराने हैं तो आपको एक्सपर्ट रहेंगे, या वायरिंग आपको मालूम रहेगा तो कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। अगर आप नए हैं, अगर आपको कन्फ्यूजन है कौन सा वायर कहाँ पर जाएगा, अगर आप तीनों चारों वायर जो एक साथ में निकाल देंगे तो बाद में कन्फ्यूजन रहता है कौन सा वायर किस पर लगाना है। उसके लिए आसान तरीका यही है, जो आप जो पुराना कैपेसिटर है, पुराना वायरिंग है, उसके साथ में एक नया कैपेसिटर रखें। इस तरह से एक एक वायर जो आप लगाएं। ये चीज़ और ध्यान रखिए, कंप्रेसर का स्टार्टिंग वायर जो रहता है वो सेपरेट अलग ही रहता है, एक ही रहता है। जैसा कि आप देख सकते रहेंगे, जो रनिंग का रहता है वो 2 वायर रहता है एक साथ में। तो इस तरह से आप आयरनिंग कर सकते हैं। इसमें जो कैपेसिटर है, इसमें दोनों टर्मिनल में आपस में कोई सा भी इधर उधर लगा सकते हैं, ऐसा कोई फिक्स नहीं रहेगा। लेकिन स्टार्टिंग का जो है सेपरेट अलग ही रखना है, और रनिंग का साथ में 2 रहता है। इस तरह से आप कर सकते हैं। बाकी जो हमारे इसका प्रैक्टिकली वीडियो देखने के लिए हमारा दूसरा आप देख सकते रहेंगे। ये कुछ हमने आइडियाज बताए हैं कि अगर कंप्रेसर आपका स्टार्ट नहीं ले रहा है या हम का आवाज़ आ रहा है तो इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं। कैपेसिटर को प्रॉब्लम हो सकता रहेगा। तो इस हमने देखा कैपेसिटर यहाँ पर चेंज किया है, कैपेसिटर चेंज करके स्टार्ट किया। देख सकते हैं ये एम्पियर ले रहा है, यानी कि कंप्रेसर हमारा वर्क कर रहा है, स्टार्ट हो रहा है। पहले हमने यहाँ पे कैपेसिटर एम्पियर चेक कराया था, एम्पियर हमारा शो नहीं कर रहा है। तो अभी आप देख सकते हैं हमारा एम्पियर शो कर रहा है, एम्पियर लोड ले रहा है, नहीं कंप्रेसर भी वर्क कर रहा है। तो इस तरह से आपका कुछ फॉल्ट वगैरह है, स्प्लिट एसी है। अगर कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हो रहा है तो इस तरह से आइडेंटिटी कर सकते हैं, कैपेसिटर चेंज कर सकते हैं। अभी देख सकते हैं हमारा गैस भी हमारा नॉर्मल जो है कंप्रेसर शो कर रहा है, और यहाँ पर रिटर्न भी आ रहा है, ठंडा हो रहा है। अगर आपको वीडियो में कुछ अच्छा लगा है, सीखने को मिला है तो आप लाइक कर सकते हैं, नहीं तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। आशा करता हूं आप लोग को ये वीडियो में जरूर कुछ जाने सीखने को मिला रहेगा। अगर आपको जाने सीखने को मिला है तो वीडियो का फीडबैक जरूर दें, इसका कमेंट करें कि आपको क्या चीज सीखने को मिला है, क्या चीज अच्छा लगा है। आप लोग देख सकते रहेंगे हमारे इसे साथ सर्विस सेंटर पे बहुत सी से टेक्निकल वीडियो हैं, जो हमारा एयर कंडीशनर, रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन, फ्रिज, कूलर, मोटर्स, पंखा, हर चीज जो भी हमारा होम इक्विपमेंट, जो भी हमारे घर में यूज होने वाले इलेक्ट्रिकल्स मैकेनिकल्स आइटम्स रहते हैं, उस सबको रिपेयर करने के लिए हमारा इस चैनल पे बताया गया है, सिखाया गया है। अगर आप एयर कंडीशनर, रेफ्रिजरेशन सिस्टम, जो भी आप ITI डिप्लोमा, इलेक्ट्रिशियन का ITI डिप्लोमा वगैरह कर रहे हैं तो ये चैनल आपके हेल्पफुल रहेगा। इस पर हम आप लोग को थ्योरिकली से लेकर के प्रैक्टिकली वीडियो बहुत से हम बनाने वाले हैं, और भी हमारे बहुत से बना हुआ है आप लोग के हेल्प के लिए। आप लोग बस जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आता है उसको ऑन कर दें, जिससे और इस तरह से हम वीडियो बनाएं आप लोग के हेल्प के लिए, आप लोग के पास हम भेज सके और आप लोग भी सीख सके, देख सके। आप लोग भी नए टेक्नीशियन, नए लोग का हेल्प जरूर करें। आज आपका दिन शुभ हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।